Yeah, peace be with you, my dear students. I hope you all are fine and doing well and are healthy and safe at your homes. So today we are going to proceed towards the last and the final chapter of class 9th, that is chapter number 8, which is chemical reactivity. So what is chemical reactivity? We will talk on it later on. Lekin kyunki chapter ka main topic hai, main concept hai, iska naam hai ki what is actually chemical reactivity. So we are going to study this chemical reactivity concept today. Ke chemical alada baat hai, reactivity alada baat hai, lekin jab ye dono ko aapas mein merge kar jate hain, when both of these are merged together, so what happens, we will study that in detail today. But before going into the depth of the chapter, we need to understand that what are the major concepts we will be studying in this chapter. There are basically two major concepts that we will be studying in this chapter. That is metals, the concept of metals, their position in the periodic table, their reactions, their stability, their physical properties, their chemical properties, we will study in detail. And the second half of the chapter, we will be studying about non-metals, their physical properties, their chemical properties, the way they react, okay? And their other properties as well, we will be studying in detail in this chapter. So you must be able to understand that we are studying one chapter and two halves are there, okay? First half, we will be studying metals. The second half, we will be studying non-metals. Iski 10% weightage hai. We have a 10% weightage for this. So let us start. Ab hum dekhte hain ki everything is made up of matter. Whenever you go into any part of the world, everything you see, you observe is made up of matter. And what is matter? Matter is anything that has mass and occupies space. Iski baat hum first chapter ke andar bhi karte hain. Aur luckily we are discussing it in the last chapter as well. Things like aeroplanes, trains, building frames, automobiles, or even different machines and tools are due to different properties of various metals. Matter ki do exam hai, solid, liquid, gas to hai. Lekin usme bhi agar further aap thoda sa specify karein to metals aur non-metals aa jate hain. Theek hai? Jaise ki aage hi aap padhte hain, page number 138 ke metals ke topic se pehle introduction ke andar. That the non-metals exist as gases, liquids, and soft or hard solids. ठीक है? Non-metals जो हैं वो solid होते हैं या liquid भी हो सकते हैं. आगे चलके देखेंगे metal liquid कैसे हो सकते हैं. तो वो मैं आपको in short while I'll be telling you. एक exception है पूरी कायनात में, पूरी दुनिया में, पूरे periodic table में सिर्फ एक exception है, एक metal है जो liquid होता है. आगे चलके देखेंगे mercury होता है, लेकिन we will discuss in detail. फिर नॉन मेटल्स जो हैं, दे एग्जिस्ट इन गैसियस फॉर्म, दे एग्जिस्ट इन लिक्विड स्टेट, दे एग्जिस्ट इन देन सॉफ्ट और हार्ड सॉलिड्स. दे ऑक्यूपाई अपर राइट पोजीशंस इन द पीरियोडिक टेबल. अपर राइट पोजीशन क्या होती है? जो एक्सट्रीम राइट है, जहां पे सल्फर है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, क्लोरीन है, फ्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, ये सारे कौन से टाइप है? नॉन मेटल एक्सट्रीम राइट वाले देखें, इनको हम कहते हैं नेबर्स ऑफ द नोबल गैसेस. वो जो चार पांच नेबर है नोबल गैसेस के, उनको हम नॉन मेटल कहते हैं. और जो नोबल गैसेस के एक्सट्रीम ऑपोजिट हैं, जो एक्सट्रीम लेफ्ट में है पीरियोडिक टेबल के स्टार्टिंग में है, सोडियम, रुबीडियम, सीजियम, फ्रेंसियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, बेरियम, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, ये सारे क्या हैं? ये मेटल्स. ठीक है, तो आपको पोजिशन से पता चल जाना चाहिए. हमने पीरियोडिक टेबल में पढ़ा कि फर्स्ट टू ग्रुप्स आर मेटल्स, और वो जो डिप आता है, जो वैली बनती है, दे आर कॉल्ड ट्रांजिशन मेटल्स. दे आर नॉट इन योर सिलेबस, लेकिन आपको पता होना चाहिए. और फिर जब वो फिर से एक अपवर्ड आता है, वो सारे डिप जो वैली के बाद एक माउंटेन्स आते हैं, वो सारे के सारे क्या हैं? नॉन मेटल्स. ठीक है, तो बंदा कोई सवाल करे कि मेटल्स और नॉन मेटल्स को डिफ्रेंशिएट कौन करते हैं, इन दोनों को ट्रांजिशन मेटल्स डिफ्रेंशिएट करते हैं. ये देखें, ये ऐसे आता है, ये दो ग्रुप एक बने हुए, फिर ये इस तरह को नीचे आ जाते हैं और फिर ऊपर को इस तरह बन जाता है. तो नॉन मेटल्स और मेटल्स को डिफरेंशिएट करता है वो वैली, वो डिप, वो जो नीचे को एकदम आ जाता है. ठीक है, उसको हम कहते हैं ट्रांजिशन मेटल्स. दे शो अ वैरायटी ऑफ केमिकल रिएक्टिविटीज. अब केमिकल रिएक्टिविटी का जो चैप्टर था, उसका मतलब है कि हाउ अ सब्सटेंस इज रिएक्टिंग विद अनदर सब्सटेंस, हाउ अ सब्सटेंस इज केमिकली कंबाइनिंग विद अनदर सब्सटेंस,
how a substance is integrating with another substance, या how a substance is disintegrating with from another substance. ये सारे ideas जो हैं ये chemical reactivity के अंदर आते हैं. Chemical reactivity जो कि chapter का नाम है, इसका मतलब है कि how a substance is reacting with another substance. उसका उसकी उसका behavior क्या है, how it is reacting, how it is behaving when we are combining it with different forms of metals या elements या compounds या molecules. यहाँ तक कॉन्सेप्ट समझ आता है बच्चों? जी बताइएगा. शाबाश, थम्स अप इफ यू हैव अंडरस्टूड. जी शाबाश शाबाश शाबाश, गुड. लेट्स प्रोसीड फर्दर. अब आगे की जानिब जब आप चलते हैं तो व्हाट इज हैपनिंग, दिस इज हैपनिंग दैट आपने देखा कि मेटल्स की आपको पोजीशन तो पता लग गई होगी. मैं जल्दी से रिपीट कर देता हूँ कि मेटल्स की पोजीशन लेफ्ट साइड पे शुरू के दो ग्रुप्स की, फिर उसके बाद वो ट्रांजिशन मेटल्स आ जाते हैं और फिर 3, 4, 5, 6, 7, 8 तक जो है वो सारे नॉन मेटल्स हैं नोबल गैसेस के अलावा. आइए अब स्टार्ट करते हैं मेटल्स के ऊपर बात करते हैं. ये आप लोगों को पता होना चाहिए. वी हैव स्टडीड इन डिटेल बॉन्डिंग. जब हमने पढ़ी, हमने आयनिक बॉन्डिंग पढ़ी, हमने कोवलेंट बॉन्डिंग पढ़ी, हमने जो है मेटालिक बॉन्डिंग भी पढ़ी. तो मेटालिक बॉन्डिंग को थोड़ा सा माइंड में रखिएगा. मेटालिक बॉन्डिंग जो होती है वो मेटल और मेटल के बीच में होती है. किसके बीच में होती है? मेटल और मेटल के बीच में वी हैव द मेटालिक बॉन्डिंग. तो अब आपको कॉन्सेप्ट याद आ गया होगा. तो लेट अस स्टार्ट फ्रॉम द टॉपिक ऑफ मेटल्स. चंद एक एग्जांपल्स हैं मेटल्स की. मेटल्स आर द एलिमेंट्स विच आर इलेक्ट्रो पॉजिटिव. हम इलेक्ट्रो नेगेटिव तो सुनते आए और इलेक्ट्रो पॉजिटिव भी हमें थोड़ा सा पता है, तो लेकिन हम देखते हैं कि इलेक्ट्रो पॉजिटिविटी होती क्या है. जब भी कोई एटम अपना इलेक्ट्रॉन लूज करता है, बड़े ध्यान से समझिएगा इस कॉन्सेप्ट को बच्चों. वेन एवर एनी सब्सटेंस लूजेज इट्स इलेक्ट्रॉन, तो उसने अपनी नेगेटिव चीज लूज कर दी तो वो खुद क्या हो गया, उसके ऊपर क्या चार्ज आ जाता है? कौन बोला? शाबाश, वेरी गुड. पॉजिटिव हो जाता है वो. इसका मतलब ये हुआ कि वो इलेक्ट्रो पॉजिटिव हो जाता है. और पॉजिटिव आइंस को हमने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में भी देखा, पहले चैप्टर में भी देखा कि व्हाट इज अ पॉजिटिव आइन कॉल्ड. इट इज कॉल्ड अ कैटाइन. उसको हम क्या कहते हैं? कैटाइन कहते हैं. एंड हाउ अ कैटाइन इज फॉर्म्ड? अ कैटाइन इज फॉर्म्ड बाय द लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. एंड व्हेन द इलेक्ट्रॉन्स आर लॉस्ट तो उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रो पॉजिटिव, क्योंकि उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है. दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रो पॉजिटिव. और मेटल्स को जो करेक्टराइज किया जाता है, इनकी जो कैटेगरीज बनाई गई है, तीन किस्मों किस्म के मेटल्स होते हैं. थ्री टाइप्स ऑफ मेटल्स आर देयर. आइए पढ़ते हैं. थ्री टाइप्स ऑफ मेटल्स कौन से? जो वेरी रिएक्टिव, जिसमें सोडियम है, पोटेशियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है. और सोडियम के बारे में तो मशहूर है कि उसको पानी पे डालते हैं तो वो उस पर आग लग जाती है पानी के ऊपर, ठीक है, और वो पॉप करता है. और वो जैसे कहते हैं कि पानी के ऊपर वो इट रन्स, वेरी विगरस रिएक्शन, बहुत रफ रिएक्शन होता है, ठीक है. हमारे पास सोडियम पड़ा हुआ लैब में, करेंगे कभी, वी विल डू. और एक आपके जो पिछले महीने के आर्टिकल में भी तो एक छपा था, आखिरी आर्टिकल हमारी एक कलीग है इमराना मलिक, उनका आर्टिकल देर दैट वॉज प्रिंटेड, वो आप लोगों ने पढ़ा होगा यकीन के सोडियम के साथ उसने क्या किया था अपने स्कूल में. हाँ, तो इट्स वेरी रिएक्टिव. फिर दूसरी टाइप आ जाती है मॉडरेटली रिएक्टिव. मॉडरेटली रिएक्टिव का मतलब होता है ना ज्यादा रिएक्टिव ना कम रिएक्टिव, लेकिन मिड में. वो है जिंक है, आयरन है, टिन है. एंड आपको दो दो एग्जांपल्स आनी चाहिए, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, इसके ऊपर बॉक्स भी बना लीजिएगा. और फिर सबसे कम रिएक्टिव जो होते हैं, लीस्ट रिएक्टिव. अब जो लीस्ट रिएक्टिव उसको हम नोबल भी कहेंगे, क्योंकि नोबल को नोबल क्यों कहा जाता है? क्योंकि इट डज नॉट रिएक्ट, इट स्टेबल. तो कॉपर इज लीस्ट रिएक्टिव, मर्करी इज लीस्ट रिएक्टिव, सिल्वर एंड गोल्ड डज नॉट रिएक्ट. ओके, अगर गोल्ड रिएक्टिव होता, वैसे कभी सोचा करें, थोड़ा सा लॉजिक से भी आगे निकल के सोचा करें कि गोल्ड की चेन वगैरह किसी ने पहनी हो और वो बिजली की तार के, बिजली के इधर क्या कहते हैं, किसी चीज के पास से गुजरे या एयर का इफेक्ट हो और सारा उसको जंग लग जाए गोल्ड को, कैसा अजीब लगेगा. 90,000 रुपये तोला गोल्ड है और उसको जंग लगाओ, जगह जगह से पैचेस पड़े गोल्ड के, वाह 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 वाह. तो गोल्ड इज लीस्ट रिएक्टिव, इट डज नॉट रिएक्ट इन विद द एयर. अगर एयर के साथ रिएक्ट नहीं करता गोल्ड, तो इसका मतलब है कि इट डज नॉट शो करोजन, करोजन नहीं करेगा वो,
ठीक है? तो तीन किस्म के हमने मेटल्स पढ़े, हाईली रिएक्टिव या वेरी रिएक्टिव, दूसरा मॉडरेटली रिएक्टिव या मिडल रिएक्टिव, मीडियम रिएक्टिव, और लास्ट लीस्ट रिएक्टिव या नोबल। ये रिएक्टिव इतने नहीं होते। सम कॉमन मेटल्स एंड नॉन मेटल्स इन द पीरियोडिक टेबल आर शोन इन दिस बॉक्स। अच्छा, मेटल्स तो आप लोगों को पता होगा, लिथियम सोडियम हाली ने की रब से फरियाद, याद है किसी को? हाली ने की रब से फरियाद। हाँ जी, शाबाश। तो हाली ने की जब रब से फरियाद, तो हाइड्रोजन को तो रिमूव कर दे, वो तो नॉन मेटल है। लेकिन ली ने की रब से फरियाद, ली लिथियम ने सोडियम की पोटेशियम रब रुबीडियम से सीजियम फरियाद फ्रेंसियम। तो वी केम टू नो कि ये तो मेटल्स हैं। और फिर कुछ कॉमन मेटल सेकंड ग्रुप के अंदर भी है, बेरिलियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, स्ट्रॉन्शियम है, ठीक है? ये सारे जो हैं सेकंड ग्रुप के अंदर आते हैं। और फिर ये इनको हम लाइट मेटल्स कहते हैं। क्या? पहले और दूसरे ग्रुप के मेटल्स को क्या कहा जाता है? लाइट मेटल्स। और फिर जो ट्रांजिशन मेटल्स हैं, स्कैंडियम, टाइटेनियम, वैनेडियम, क्रोमियम, मैंगनीज, आयरन, कोबाल्ट, निकल, कॉपर, जिंक, ये ट्रांजिशन मेटल, ये जो डिप आ रहा है, ये देखें जरा स्क्रीन के ऊपर, ये जो डिप है, दिस इज कॉल्ड ट्रांजिशन मेटल्स। और इनको हम हैवी मेटल्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? हैवी मेटल्स, ठीक है? पेपर में वो सवाल पूछ रहे थे क्या समटाइम्स, कि ट्रांजिशन मेटल्स आर ऑल्सो कॉल्ड, आपने कहना है हैवी मेटल्स। फर्स्ट टू ग्रुप ऑफ मेटल्स आर ऑल्सो कॉल्ड वॉट? लाइट मेटल्स, ठीक है? और फिर आगे बोरॉन में आ जाए, कार्बन में आ जाए, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन, ये क्या है? नॉन मेटल्स हैं। व्हाट आर दे? दे आर नॉन मेटल्स, ये सारे नॉन मेटल्स हैं, ठीक है? गैस हो सकते हैं, सॉलिड भी हो सकते हैं, लेकिन जनरली दे आर नॉन मेटल्स। अब आगे चल के हम देखेंगे। अच्छा ठीक है, आगे चल के वी विल स्टडी कि मेटल को वो कौन सी चीज है जो मेटल बनाती है। ये चीज अगर ये पड़ी है, मैं इसको कैसे पता चलेगा कि दिस इज अ मेटल और अ नॉन मेटल? तो अभी हमने पहले देखा था कि मेटल्स आर इलेक्ट्रो पॉजिटिव इन नेचर। मेटल्स आर व्हाट? दे आर इलेक्ट्रो पॉजिटिव इन नेचर। दैट दिस मींस दे हैव द एबिलिटी, दे हैव द एबिलिटी टू लूज देयर इलेक्ट्रॉन। जेनरस इंसान कैसे पता लगता है? कोई जेनरस हो, कहे यार आप बड़े जेनरस हैं, एक्स वाई जेड इज वेरी जेनरस, ये बंदा यार बहुत जेनरस है, कैसे पता लगेगा? सखी किसको कहते हैं? जो देता है, ठीक है? उसके देने देने से पता लगता है, ही के दैट अ पर्सन इज वेरी जेनरस और नॉट, ठीक है? और मेटल्स जो हैं, दे आर वेरी जेनरस, इनकी इनकी सिफ्त है, इनकी एबिलिटी है, दे हैव द एबिलिटी टू लूज देयर इलेक्ट्रॉन्स। लूज देयर इलेक्ट्रॉन्स क्योंकि देते हैं इलेक्ट्रॉन्स, ये लेते, ये लेने वालों में से नहीं है, ये सूफी लोग हैं, ये अल्लाह लोग हैं, ये देने वालों में से हैं, ठीक है? और फिर लेने वालों में से कौन है? नॉन मेटल्स लेने वालों में से है। ये पाकिस्तानी अवाम है, नॉन मेटल्स लेने के लिए बस तैयार हैं, ठीक है? तो नॉन मेटल्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉन्स लेते हैं, जबकि जो मेटल्स हैं वो इलेक्ट्रॉन्स देते हैं। तो कभी कोई आपसे पूछे कि हाउ कैन यू डिफरेंशिएट बिटवीन अ मेटल एंड अ नॉन मेटल, तो कोई कहेगा दे हैव अ सिल्वरी कलर, दे हैव अ लस्ट्रस कलर, वो चमकते हैं, वो हार्ड होते हैं। तो आगे चल के इस बात को भी हम गलत साबित करेंगे कि वो इतने हार्ड नहीं होते। सोडियम तो इतना सॉफ्ट है कि छुरी से कट जाए, सोडियम इज सो सॉफ्ट दैट यू कैन कट इट विद द नाइफ। तो अगर कोई ये कहे कि मेटल्स आर हार्ड, तो ये भी गलती है। तो सबसे पर्टिनेंट, द मोस्ट पर्टिनेंट डेफिनेशन ऑफ मेटल्स इज दिस, दैट दे आर इलेक्ट्रो पॉजिटिव इन नेचर। This means they have the tendency, they have the ability to lose their electrons. And when they have the tendency to lose their electrons, this is the first and the most important and the fundamental property of metals, which can be differentiated from the non-metals. Because metals jo hain, wo electrons dete hain. Non-metals jo hain, wo electrons lete hain. Yahan tak kisi ko samajh nahi hai, to mujhse puchhe. Shabash, main chai pee lu tab tak. Ji, puchhe. Koi concept samajh nahi aaya? तो पूछें, अगर समझ आ गया, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश, जीते रहें, सलामत रहें। ओके, अब क्लियर, शाबाश। या आप लोग रिस्पॉन्ड करते हैं तो वी मूव फर्दर, ठीक है? शाबाश सुलेमान, वेरी गुड सुलेमान एंड प्रिंस, बाकी बच्चों को भी शाबाश। अच्छा, अब हमें पता चल गया है कि मेटल्स क्या होते हैं और नॉन मेटल्स क्या होते हैं, लाइट मेटल्स क्या होते हैं और हैवी मेटल्स क्या होते हैं, ये भी हमने देख लिया। आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट ये जो मेटलॉइड्स हैं, इसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे, ठीक है? जब मेटलॉइड्स का एक फुल फ्लेज टॉपिक है, उसके ऊपर वी विल स्टडी दैट इन डिटेल। लेकिन द इंपॉर्टेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज जो हैं,
वो आज हम देखते हैं. ऑलमोस्ट ऑल मेटल्स आर सॉलिड्स एक्सेप्ट मर्करी. मर्करी जो है वो रूम टेम्परेचर के ऊपर, इट इज अ लिक्विड. थर्मोमीटर का भी सुना, मर्करी इन ग्लास थर्मोमीटर. वो सॉलिड अगर हो रूम टेम्परेचर के ऊपर तो बाबा वो तो टूट जाए, टेम्परेचर कैसे पता चलेगा, वो तो राइज ही नहीं करेगा आपका थर्मोमीटर के अंदर मर्करी. तो मर्करी इज, ऑल्दो मर्करी इज अ मेटल, लेकिन इट इज लिक्विड इन स्टेट. तो पहली प्रॉपर्टी तो गलत होगी कि ऑल मेटल्स आर सॉलिड्स. नो, ऑल मेटल्स आर नॉट सॉलिड्स, मर्करी इज अ लिक्विड, पहली प्रॉपर्टी. और मेटल्स का आपको पता है कि बहुत ही हाई मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट होता है. दे हैव अ हाई मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट एक्सेप्ट एल्कली मेटल्स. एल्कली मेटल्स कौन से होते हैं? पहले ग्रुप के सोडियम, रुबीडियम, सीजियम, फ्रांसियम, लिथियम, ये एल्कली मेटल्स हैं. ठीक है, क्यों इनका बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट इतना वीक होता है? क्योंकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले, बिल्कुल चंद मिनट पहले मैंने बताया कि सोडियम इतना सॉफ्ट है कि उसको आप, यू कैन कट इट विद अ नाइफ. सो दिस मीन्स सिंस इट कैन बी कट विद अ नाइफ, तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट है वो बड़ा कम होगा, जाहिरी बात है. थर्ड पॉइंट, दे पोजेस मेटालिक लस्टर एंड कैन बी पॉलिश्ड. मेटालिक लस्टर होता है कि एक मेटल्स की एक टेंडेंसी होती है, उनमें एक चमक होती है जनरली. ठीक है, दे कैन शाइन, और अगर उनको पॉलिश मजीद कर दिया जाए तो दे कैन शाइन वेल. फोर्थ पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, प्रॉपर्टी आ जाती है. इसके ऊपर स्टार बनाएगा बच्चों, फोर्थ पॉइंट जो है इसके ऊपर पहले स्टार बना लें, क्योंकि पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन में वो पूछ लेता है कि व्हाट डू यू मीन बाय मैलेबिलिटी एंड डक्टिलिटी. अब मैं बताता हूं आपको कि मैलेबिलिटी और डक्टिलिटी क्या होती है. मेटल्स की वो प्रॉपर्टी जिससे उनको शीट्स में तरतीब दे दिया जाए. दे कैन बी फॉर्म्ड इनटू शीट्स, चादरों की किस्म में. ये एल्यूमिनियम की चादरें कभी देखी हैं आप लोगों ने? एल्यूमिनियम की चादरें होती हैं, आयरन की चादरें होती हैं, ठीक है, वो छतों पे लोग डालते हैं. तो ऐसी प्रॉपर्टी मेटल में होती है कि वो जो आप एक मेटल को चादर की किस्म में कन्वर्ट कर दो, इट कैन बी हैमर्ड इनटू द फॉर्म ऑफ अ शीट, उसको हम कहते हैं मैलेबिलिटी. उस प्रॉपर्टी को, उस फिनोमेना को हम कहते हैं मैलेबिलिटी. सो व्हाट इज मैलेबिलिटी? मैलेबिलिटी इज द प्रॉपर्टी ऑफ अ मेटल बाय विच इट कैन बी हैमर्ड इनटू शीट्स. इट कैन बी हैमर्ड इनटू शीट्स. अच्छा, फिर डक्टिलिटी क्या होती है? कॉपर वायर्स जो होती हैं, कभी देखा कार्बन की वायर? जी, आज हमने जी पंखा लगवाया, इसमें 99.9% कार्बन है. ओ माय गॉड, नहीं, कार्बन नहीं हो सकता, कार्बन तो नॉन मेटल है, नाइट्रोजन ही, नाइट्रोजन तो गैस है. तो मेटल्स की प्रॉपर्टी होती है कॉपर की वायर्स, 99.99% कॉपर. और कॉपर जो है इट इज अ मेटल, और चूंकि इट इज अ मेटल तो इट कैन शो द प्रॉपर्टी ऑफ डक्टिलिटी. डक्टिलिटी क्या होती है? प्रॉपर्टी ऑफ अ मेटल बाय विच वी कैन ड्रॉ दैट मेटल इनटू वायर्स, तारों की किस्म में हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं. ये दो प्रॉपर्टी समझ आई. इसके ऊपर मैंने क्यों इतना एम्फसिस किया? बिकॉज शॉर्ट क्वेश्चन अक्सर औकात आ जाता है. ठीक है, जो है गालबन दो दफा ये आ चुका है ऑलरेडी पिछले 4 सालों में. मेटल्स की वो प्रॉपर्टी जिससे हम उनको शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, चादरों में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको हम कहते हैं मैलेबिलिटी. और ऐसे मेटल्स को हम मैलेबल कहते हैं. और मेटल्स की वो प्रॉपर्टी जिससे हम उनको वायर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, तार में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको हम कहते हैं डक्टिलिटी. और ऐसे मेटल्स को डक्टाइल कहा जाता है. और कभी आपने देखा कि मेटल के ऊपर जब आप हिट करते हैं किसी भी मटेरियल के साथ, ऑब्जेक्ट के साथ, तो इट गिव्स अ टोन. वो टॉम एंड जेरी में अक्सर देखते थे ना, वो उसको हैमर मारते थे, टन की आवाज आती थी, वो घंटी की तरह, बेल की तरह, इट यूज टू मूव. तो ये मेटल्स की ही किस्म है. ठीक है, हाँ, ये याद है सबको. टोन बेटा, बेटे आवाज आती है. ठीक है, टोन आवाज. फिर चूंकि मेटल्स हैं तो दे आर गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी. ये बड़े अच्छे कंडक्ट करते हैं बिजली को भी और हीट को भी. फिर सिक्स्थ पॉइंट है, चूंकि हमने अभी देखा कि ये सॉलिड होते हैं अक्सर औकात, तो इनकी डेंसिटीज क्या होगी? हम 6th चैप्टर में पढ़ के आए थे गालिबन 5th में, कि डेंसिटी सबसे ज्यादा सॉलिड की होती है, उससे कम लिक्विड की होती है, और सबसे कम गैसेस की होती है. तो मेटल्स चूंकि सॉलिड है तो इनकी डेंसिटीज क्या होंगी? हाई होनी चाहिए कि लो होनी चाहिए? इनकी डेंसिटीज बताइएगा. हाई. वेरी गुड, देयर डेंसिटीज शुड बी हाई होनी चाहिए. वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड. और 7th और लास्ट पॉइंट, दे आर हार्ड.
अभी मैंने पहले बात बताई थी कि मेटल्स को डिफरेंशिएट करने के लिए अगर कोई आपसे सवाल पूछे और अगर आप ये कहें कि मेटल्स आर हार्ड या मेटल्स आर सॉलिड्स, तो कुछ हद तक तो ठीक होगा, लेकिन पूरा सवाल ठीक नहीं होगा, क्योंकि सोडियम और पोटेशियम दे आर वेरी सॉफ्ट. सोडियम को तो मैंने अभी बताया जैसे कि पहले कि दे इट कैन बी कट विद द नाइफ. ओके, तो ये बात आपको समझने से ताल्लुक रखती है. आई होप इसकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं, इसको जनरल प्रॉपर्टीज भी कहा जाता है, ये आपको क्लियर होगी. इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं. ये सॉलिड होते हैं सिवाय मर्करी के, इनके हाई मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होते हैं, इनकी हाई डेंसिटीज होती हैं, ये गुड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं और हीट के भी बड़े अच्छे कंडक्टर होते हैं. ये मेलेबिलिटी और डक्टिलिटी शो करते हैं, पांच तो मैंने वैसे बता दिया आपको. ये हार्ड होते हैं सिवाय सोडियम और पोटेशियम के, तो आपको एटलीस्ट फाइव आनी चाहिए. फाइव प्रॉपर्टीज यू शुड बी एबल टू नो. आइए चलते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ, और इसके बाद टुडे वी विल आई विल जस्ट ओपन योर माइक्स टू आस्क यू द क्वेश्चंस. ओके, केमिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर बात करते हैं. इंपॉर्टेंट केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स आर लाइक दे इजीली लूज इलेक्ट्रॉन्स एंड फॉर्म पॉजिटिव आइंस. इसके लिए एक टर्म यूज हुई थी, कौन मुझे बताएगा? शाबाश, अभी हमने शुरू में पढ़ी थी इसके लिए एक टर्म. जल्दी से शाबाश. इलेक्ट्रो पॉजिटिव. जीते रहो. इलेक्ट्रो पॉजिटिविटी, मेटल्स की वो टेंडेंसी, वो सलाहियत, वो सिफ्ट जिससे दे लूज द इलेक्ट्रॉन. जब उन्होंने इलेक्ट्रॉन लूज करे तो उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, और जब उनके ऊपर व्हेन दे हैड अ पॉजिटिव चार्ज, दिस मींस दे हैव फॉर्मड अ पॉजिटिव आयन, कैटायन बनाई, और इसको हम कहेंगे इलेक्ट्रो पॉजिटिव. ठीक है, इलेक्ट्रो पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन दे दिया और खुद पॉजिटिव हो गया, उसको कहेंगे इलेक्ट्रो पॉजिटिव. दूसरा पॉइंट, दे रेडली रिएक्ट विद ऑक्सीजन टू फॉर्म बेसिक ऑक्साइड्स. अब जैसे सोडियम, रुबीडियम, सीजियम, फ्रेंसियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम, कैल्शियम, रुबीडियम, ये सारे हैं, जब इनको ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो सोडियम ऑक्साइड बन जाएगा, रुबीडियम ऑक्साइड बन जाएगा, बेरियम ऑक्साइड बन जाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड बन जाएगा, तो ये सारे क्या हैं? बेसिक ऑक्साइड्स हैं. थर्ड पॉइंट, दे यूजली फॉर्म आयनिक कंपाउंड्स विद नॉन मेटल्स. ये तो मैंने आपको बॉन्डिंग के चैप्टर में भी पढ़ाया था, फोर्थ चैप्टर में, के मेटल्स का जब नॉन मेटल के साथ बॉन्डिंग होती है, मेटल्स की जब नॉन मेटल्स के साथ बॉन्डिंग होती है तो कौन सी बॉन्डिंग होती है? वो मेटालिक बॉन्डिंग होती है. रियली आयनिक, आयनिक बॉन्डिंग होती है. शाबाश. और नॉन मेटल और नॉन मेटल की जब बॉन्डिंग होती है वो कौन सी बॉन्डिंग होती थी? कोवलेंट बॉन्डिंग. पूछ रही है, बता रही है बेटी, कोवलेंट बॉन्डिंग. वेरी गुड, शाबाश. और मेटल और मेटल की जो बॉन्डिंग होगी उसको हम क्या कहेंगे? मेटालिक बॉन्डिंग. यही हम पढ़ रहे हैं. ठीक है, वेरी गुड. मेटालिक बॉन्डिंग वी कॉल इट. बेटा ये बताइएगा सर, ये हुज़ैफ़ा नबी हमारी क्लास में है? यस सर. यस सर. ठीक है. सो और ये जो है मेटालिक बॉन्डिंग शो करते, तो केमिकल प्रॉपर्टीज तो बड़ी इजी होगी. मुझे तो लगता है आप लोगों को फिजिकल प्रॉपर्टीज भी पांच याद हो गई होंगी, और ये आपकी केमिकल प्रॉपर्टीज भी याद हो गई होंगी. पहली केमिकल प्रॉपर्टी थी कि इनका इलेक्ट्रो पॉजिटिव इन नेचर होता है. दूसरी केमिकल प्रॉपर्टी थी कि ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं. तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी थी कि ये नॉन मेटल के साथ मिलकर दे फॉर्म आयनिक कंपाउंड, और खुद जो है जो आपस में इनकी बॉन्डिंग होती है दे फॉर्म मेटालिक बॉन्डिंग. जी सवाल पूछें. शाबाश. Here I wind up my lecture. If you have any question, feel free to ask. I'll be happy to answer. Ji, Oliver Shakil, puchiyega. Shabash.